दोस्तों इस समय हम भूड़ महुलिया के यहाँ पे जो नए राजमार्ग पे हैं, जहाँ पे ये NH 125 है ये, और यहाँ पे अभी काम जारी है। और इस काम जारी के दौरान हमारा फाइबर नेटवर्क टूट गया है। आप देख सकते हैं हमारी केबल ये नीचे पड़ी हुई है। हमारे इंजीनियर इस चीज़ को ठीक करने के लिए लगे पड़े हैं। आप देख सकते हैं हमारा एक इंजीनियर वो उधर को लगा है, वो देख सकते हैं आप, ये हमारा एक इंजीनियर है। हमारे दूसरे इंजीनियर भी आ चुके हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। बहुत ही हष्ट पुष्ट कर्मचारी हैं ये। जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे 2 इंजीनियर आ चुके हैं और बहुत ही तेजी से काम कर रहे हैं। हमारे एक इंजीनियर और आ चुके हैं, आप देख सकते हैं। ये भी बहुत ही काम करने वाले इंजीनियर ठहरे, बहुत ही मेहनती इंजीनियर हैं ये। आप देख सकते हैं अभी राइट नाउ हमारे पास 3 इंजीनियर हैं और हमारा फाइबर नेटवर्क डैमेज होने की वजह से हमारे लगभग 200 से 250 कनेक्शन बंद है, जिसकी वजह से हमारे कर्मचारियों में खलबली मच गई है। आप देख सकते हैं NH 125 ये हाईवे रोड है, जहाँ पे काम चल रहा है कुछ इस तरह से, और यहाँ पे कर्मचारी हमारे बहुत ही तेज़ी से काम कर रहे हैं। दोस्तों ये जो रोड है अभी हाल ही में निर्मित हुई है, काम चल रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है सितारगंज रोड से ये डायरेक्ट आपका बाईपास निकला हुआ है चकरपुर रोड पे, जहाँ पे है आप देख सकते हैं स्टार्टअप में ये अभी यहाँ पे काम चल रहा है। और यहाँ पे अभी आई थिंक कई दिनों से काम चल रहा है और 3-4 महीने और अब यहाँ पे काम चलेगा। तो यहाँ पे काफ़ी संघर्ष भरा मौसम रहेगा, क्योंकि यहाँ पे बार बार फाइबर टूटने की संभावना रहेगी। यहाँ पे कई सारे लोग यहाँ पे ऑलरेडी काम कर रहे हैं। और यहाँ जो NH 125 हाईवे ठहरा ये, जहाँ पे बहुत सारा काम चल रहा है, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सावधानी की ज़रूरत है। और ऐसे में ज़्यादा चांसेस हैं कि फाइबर नेटवर्क बार बार और टूटेंगे। तो आइए जानते हैं हमारे इंजीनियर्स की क्या राय है, क्या करेंगे ऐसा जिससे कि भविष्य में ऐसी संभावनाएं, ऐसी दुर्घटनाएं नहीं होंगी। यहाँ पे एक भाई साहब हमारे जुड़ चुके हैं, ये उत्तरांचल केबल नेटवर्क के इंजीनियर हैं। तो भाई साहब ये घटना कब हुई? ये भाई साहब आज सुबह कभी मॉर्निंग में करीब 7:30-8 बजे की घटना है। अच्छा, फाइबर नेटवर्क यहाँ पे देख पा रहे हैं बहुत ही नीचे आ चुका है। ये जो फाइबर केबल है हाँ, ये एक ट्रक के दौरान टूटा है। अच्छा, ट्रक से लग के टूट गया है। तो अभी आप क्या करने वाले हैं कि फाइबर नेटवर्क में यहाँ पे क्या बन रहा है? हाँ, NH 125 बन रहा है। अच्छा, हाईवे रोड बन रहा है। हाईवे रोड बन रहा है, तो इसलिए ये पोलों की जो लंबाई थी हाँ, के भरान के कारण ये छोटी हो गई। अच्छा, तो इस वजह से ये गाड़ी में लगता रहता है। तो क्या करेंगे कि गाड़ी में ना लगे? अब क्या करेंगे इसको, जब इनका लाइट वालों का जब अंडरग्राउंड होगा हाँ, तो उसके साथ साथ हम भी कर लेंगे इससे। अच्छा, इसके सिवा हमारे पास कोई उपाय नहीं है। अच्छा, हाँ, वो भी तो है। यहाँ पे कोई सपोर्ट भी तो नहीं है हमारे साथ में। नहीं है, 11,000 की लाइन है। 11,000 की लाइन है। इससे ज्यादा ऊपर हम डाल नहीं सकते। देखो हाँ, बिल्कुल रिस्क लेके हम लोग डालते हैं। हाँ, काफी रिस्की मैटर है ये तो। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो रोड का भरान हुआ है काफी ऊपर तक हुआ है, जिसकी वजह से जो बिजली की तार है, साथ में फाइबर नेटवर्क जो चल रहा था हमारा, वो भी काफ़ी तार नीचे हो गया है। गाड़ियाँ आती है जाती है जो भी ऊंची, तो उनमें टकराने का संभावना रहता है।
खटीमा के पास में है, जहाँ पे भयानक हादसा हुआ है हमारे फाइबर नेटवर्क के साथ में। आप देख सकते हैं यहाँ पे जॉइंट प्रोजेक्टर जो है हमारा जॉइंट को प्रोटेक्ट करने वाला जीसी बॉक्स है, उसकी धज्जियाँ उड़ चुकी हैं। और यहाँ पे सिर्फ एक ही नहीं, हमारे 3-4 ऐसे जीसी बॉक्स डैमेज हुए हैं। इसका मतलब बहुत ही भयानक दुर्घटना हुई है और इस दुर्घटना को संभालने के लिए हमारे इंजीनियर आ चुके हैं। चुके हैं, बिखर चुके हैं। तो अब उस जगहों पे अब नए जीसी बॉक्स लगाए जा रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे इंजीनियर्स जीसी बॉक्स खोल रहे हैं और इसमें फाइबर केबल इनपुट करके इसमें अब डालेंगे। बहुत ही बारीक काम होता है फाइबर नेटवर्क का। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे फाइबर स्प्लाइसिंग स्टार्ट हो चुकी है। ऊपर का जो रबर होता है उसको निकाल लिया गया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी कोर्स वगैरह यहाँ पे आपको दिख रही होंगी। ये होती है फाइबर कोर्स। यहाँ पे जीसी बॉक्स को खोल लिया गया है और इसमें अब इंसर्ट करने वाले हैं फाइबर केबल। और ये हमारा फाइबर केबल नेटवर्क फिर से अब वर्किंग में आ चुका है। लगभग 5 घंटे तक हमारी इंटरनेट सेवा बंद रही यहाँ पे खटीमा के बूढ़ माहौलिया क्षेत्र में। 200 से 250 कनेक्शन हमारे बंद रहे, जिसको अब सुचारू रूप से बहाल कर दिया गया है और फाइबर केबल को फिर से हमने ओवरहेड कर दिया है।